द लेक आइल ऑफ इनिसफ्री इसे 1888 में लिखा गया था और ये 12 लाइंस का है जो कि 3 क्वाट्रेंस यानी कि 4 लाइन स्टैंजा में बांटा गया है। हर क्वाट्रेंस की राइमिंग स्कीम है A-B और साथ ही इसमें आइयम्बिक पेंटामीटर की भी इस्तेमाल हुआ है। ये एक म्यूजिकल पोएम है यानी ये एक लिरिक है और साथ में ये पेस्टोरल पोएट्री भी है। इस पोएम में पोएट अपने सिटी लाइफ को छोड़कर आयरलैंड के एक आइलैंड को जाना चाहता है जिसका नाम है इनिसफ्री। वहाँ पोएट एक झोपड़ी में रहना चाहता है और अपने आसपास नेचर को महसूस करना चाहता है, मगर वो अभी शहर में रहता है और वो बहुत परेशान हो रहा है क्योंकि उसका दिल सब कुछ छोड़कर इनिसफ्री जाने को कह रहा है। आई विल अराइज एंड गो नाउ एंड गो टू इनिसफ्री। पोएट अपनी इंटेंशन और आइडिया को हमें बताता है। वो अभी उठना चाहता है और एक छोटे से आइलैंड को जाना चाहता है जिसका नाम है इनिसफ्री। एंड ए स्मॉल केबिन बिल्ट देयर ऑफ क्ले एंड व्हाट एल्स मेड। और वहाँ आइलैंड पर एक छोटी सी झोपड़ी है जो कि मिट्टी और लकड़ी की गड्ढर से बनी हुई है। 9 बीन रोज विल आई हैव देयर। और वहाँ पर मैं सीम के पौधे लगाऊंगा जो 9 लाइनों में लगे होंगे। ए हाइव फॉर द हनी बी। और साथ ही वहाँ एक मधुमक्खी का छत्ता भी होगा और जिसमें मधुमक्खियाँ रहेंगे। एंड लीव एलोन इन द बी लाउड ग्लेड। और मैं अकेला ही उन मधुमक्खियों की आवाज़ के बीच वहाँ रहूँगा। यानी कि पोएट इनिसफ्री में एक झोपड़ी में रहना चाहता है, बीन्स उगाना चाहता है और मधुमक्खियाँ पालना चाहता है। अपना जिंदगी वो प्रकृति के करीब गुजरना चाहता है। एंड आई शैल हैव सम पीस देयर। और वहाँ मुझे थोड़ी शांति मिलेगी, यानी मैं इस शहर की शोर से दूर हो जाऊंगा। फॉर पीस कम्स ड्रॉपिंग स्लो। और ये शांति अचानक से एक बार में नहीं आएंगे मेरे पास, बल्कि धीरे धीरे से मेरे आसपास फैल जाएगी। ड्रॉपिंग फ्रॉम द वेल्स ऑफ द मॉर्निंग टू वेयर द क्रिकेट सिंग्स। और ये शांति तब नजर आएगी जब सुबह की धुंध धीरे धीरे धरती पर छाएगी और जहाँ पर झिंगुल गाते हैं वहाँ पर भी ये शांति होंगे। यानी ये शांति प्रकृति में ही है, बस हम तक पहुँचने में थोड़ा वक्त लगेगा। देयर मिडनाइट्स ऑल ए ग्लिमर। यानी रात के समय इस द्वीप पर तारे चमकेंगे। एंड नून ए पर्पल ग्लो। और दोपहर को वहाँ एक बैगनी रंग की चमक होगी जिसे वो पोएट देखना चाहता है। एन इवनिंग फुल ऑफ द लिनेट्स विंग्स। लिनेट एक तरह का बर्ड है। पोएट की कहना है शाम के वक्त तो उन लिनेट्स पक्षियों को उड़ते हुए देखेगा। इस तरह वो अपने सुबह, दोपहर, शाम और रात को वहाँ इस द्वीप पर बिताएगा। आई विल अराइज एंड गो नाउ। मैं अब उठूंगा और जाऊंगा वही इनिसफ्री को। फॉर ऑलवेज नाइट एंड डे। क्योंकि हर रात और दिन को आई हेयर लेक वाटर लैपिंग विथ लो साउंड्स बाय द शोर। मैं उस झील की पानी की आवाज़ को कल्पना करता हूँ जो उस द्वीप के तट पर टकराने से होती है। यानी पोएट को इनिसफ्री की झील पर बहते हुए पानी की याद आ रही है, किस तरह वो पानी द्वीप के तट से टकराती थी और हल्की हल्की आवाज़ें करती थी। While I stand on the roadway or on the pavements grey। जब तक मैं सड़कों पर खड़ा रहूँगा या ग्रे रंग के पेवमेंट पर खड़ा रहूँगा तब तक I hear it in the deep heart's core। मैं इस झील की आवाज़ को अपने दिल की गहरी हिस्से में सुनता रहूँगा। यानी भले ही मैं अपने बड़े शहरों में हूँ, वहाँ अपनी ज़िंदगी जी रहा हूँ, पर मैं कभी भी खुश नहीं हो पाऊँगा क्योंकि मेरा दिल मुझे बार बार इनिसफ्री जाने को कहता है, वहाँ के प्राकृतिक सुंदरता के बीच रहने को कहता है।